नमस्कार दोस्तों, आज हमारे पास डेल का सिस्टम आया है डेस्कटॉप, जिसमें हम डेल का है वोस्टो 3470 मॉडल नंबर है। इसमें हम आज NVAV अपडेट करेंगे जो 128 GB का है। इसको कैसे लगाते हैं और किस चीज़ को ओपन करेंगे वो आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले हम सिस्टम को बंद कर लेते हैं। हमारा सिस्टम बंद हो गया है। तब हम पावर केबल निकालेंगे नीचे कीबोर्ड को, फिर हम स्क्रू ओपन करेंगे। स्क्रू ओपन करने के बाद हम देखते हैं कि NVAV का M.2 ये कहाँ लगेगा। तो ये हमको ऑप्शन दे रहा है, जहाँ पास हमारा M.2 या NVAV लगा सकते हैं हम, जो इसमें फंसेगा। तो हम लगाते हैं। इस प्रकार हम इसको बैठा देंगे और ये ओपन दिया हुआ है, इसको ड्रॉप कर देंगे। इस प्रकार NVAV M.2 लग जाएगा। अब इसके बाद हम इसको ओपन करते हैं। सबसे पहले हम इसके कवर को लगा देंगे और इसको लगा के अब हम इसको ओपन करते हैं। विंडोज़ ओपन करेंगे तो सबसे हम पावर केबल लगाएंगे। पावर केबल के बाद VGA लगा देंगे और हमारा लग गया है कीबोर्ड। तो अब हम उसको ओपन करते हैं। हमारा तो हम अब चले जाते हैं। ये हमारा स्क्रीन पे डिस्प्ले का आ गया है। हम चले जाते हैं बायोस में। F12 दबा के हम बायोस में डायरेक्ट ओपन हो सकते हैं। ये हम कर लेते हैं बायोस सेटअप। बायोस सेटअप में हम देख लेते हैं कि हमारा M.2 जो है कि दिखा रहा है नहीं दिखा रहा है। बायोस सेटअप में हम देखेंगे ये जनरल दिखा रहा है, सिस्टम इंफॉर्मेशन, ये बूट सीक्वेंस। तो बूट सीक्वेंस से हम बूट सेटिंग विंडो बूट मैनेजर को सेट कर लेंगे UPI मोड में। अब हम जाते हैं एडवांस में। क्योर बूट है, सबको चेक कर लेंगे। ठीक है ये भी। हम जाते हैं इंफॉर्मेशन, जो कि ये हमारा इंफॉर्मेशन दिखा रहा है। इसमें GB लगा है, DDR4 का है ये। ये हमारा i3 8 जनरेशन का है और ये हमारा SATA 0 दिखा रहा है। 1000 GB का WD का हार्ड डिस्क लगा हुआ है। और ये हमारा टर्बन जो कि M.2 है, वो 128 GB का RVX का AA करके मॉडल नंबर में दिखा रहा है। अब हम इसको सेव कर लेते हैं। एस्केप दबा के सेव कर लेंगे।
अब हमारा विंडोज़ ओपन होगा। इस प्रकार दोस्तों हमारा विंडोज़ ओपन हो रहा है, जो कि अब हम इस डेल सिस्टम में M.2 के सहारे अपडेट करके हम इसको रीबूट को फास्ट भी कर सकते हैं, बूट को। डेल में थोड़ा सा सेटिंग का ध्यान रखना पड़ता है, सेटिंग से बहुत रिलेटेड दिक्कत आता है। इस प्रकार हमारा विंडोज़ ओपन हो गया है। थोड़ा चला के दिखाते हैं आपको। आप चाहो तो इसमें विंडो भी डाल सकते हो। इस प्रकार हम इसको शट डाउन कर देंगे। तो इस प्रकार दोस्तों हम डेल का सिस्टम वोस्टो में हम इस प्रकार NVAV अपडेट करके विंडोज़ ओपन कर सकते हैं।